Hello, my dear student. Have a wonderful morning to one you all. I welcome you on your video lecture class. We have studied the last chapter, that was the kinds of noun. We have completed it completely. So in that chapter, we came to know how many types of noun are there. Just like proper noun, common noun, material noun, collective noun and abstract noun. And also we came to know the definition of noun. We have completed the exercise of that chapter. Then we will start the chapter number 4. The chapter number 4 and its name is the noun number. Chapter number 4, the noun number. Okay, so you can see the noun number. So in this topic you will come to know how many numbers of noun are there. So it has been classified into countable and uncountable noun. We came to know this thing very well, countable and uncountable noun. Countable noun are those types of the noun which we can count very well, which we can count in an easy way. But uncountable are those types of the noun which we can measure or weigh it. Fine. Now, countable nouns are classified into two, singular number and plural. This one is classified into two. The first one is singular number. Okay? And the second one is plural number. Plural number. Singular number and plural number. So, singular number means a noun that indicates only one person, only one thing or only one place. Singular number is that type of the noun that indicates or points out only one thing, one place or one person. It means boy, girl, desk, table, chair, book, notebook, pen, pencil, lunchbox. And name of any person, Rajesh, Dinesh, Mohan, Anjali. So these are the name of the person. These are the name of the person who indicate only one. It indicate individual. So these are in the category of singular number. These are in the category of the singular number. But plural number is that type of the noun which indicates more than one. More than one, it means 2, 3, 4, 5, 6, like this. So it indicates more than one. So that is in the category of the plural number. So today we will come to know in which way you can change singular nouns into plural noun. From singular to plural, how can you change it? So there are different types of the rules, there are the different sides of the criteria by which you can change the singular number into plural number. So the first one is very easy way that you do in day-to-day life, just like word is written over here, boy. This one, the first. So you can change it twice. This one is singular and this one is a plural. This one is a singular and this one is a plural. Another example is for you, this side. Animal. So you can change it. Animals. So this is the easy way. This is the first rule of changing from singular to plural. So you have to use, you have to add only S with a particular noun. You have to add only S with a particular noun. So you can do it because the many words are written on your book and you have to open page number 12, chapter number 4. Boy, boys, cat, cats, noin, noins, bird, birds, dog, dogs, room, rooms, like this, animal, animals, like this. Use second rule. This one is the first rule. And in the second rule, you will come to know how will you change from singular to plural. In the second rule, if the last word is S, double S, C, H, O, or X. If the last word is S, double S, C, H, the last word is S, double S,
CH, SH, O, SHO or X. Fine. If these are the letter that comes at the end of that particular word, there is a particular noun and that particular noun is ended with these word, either S or double S or CH or SH or O or X. So we will not add only S, we will add ES. What will we add? We will add ES. So let's see the example of this word. If the sentence is like this, the word is like this, mango. The word is like this, mango. So the last word is this one, the last, this is a mango, it's a word, and the last letter, not word, last letter is O, that indicates here. So how will you change it? You will change it like this. It means you have to add ES at the end of that particular word. If the word is like S, A, double S, so how will you change it? SS, A, double S, ES. If the word is like this, branch, B-R-A-N-C-H, so how will you change it? Branches. Fine. So this is your rule number 2. The first rule was very common rule. You have to add only S with the particular word. Fine. But in the second rule, you have seen that if the particular word is ended with S, double S, CH and SH, O or X, so we have to add ES at the end of the particular noun. So this is your second rule. I hope so that you have got it very well. Now, we will learn the rule number 3. The rule number 3 is that this is the rule number 3. Rule number 3 is that if the last letter of the particular noun, if the last letter of the particular noun is Y and before it any consonant comes, you know vowel and consonant? Yes, there are 26 letters in alphabet, 26 letters from A to Z. Fine. So 5 vowels are there. 5 vowels, A, E, I, O, U. These are the 5 vowels. But and the remaining letter, it means 21 letters. 21 letters are called consonants. So 5 vowels and 21 consonants. So 5 vowel don't mean that if the word is ended with these vowels, we have to use a N. But it depends upon the sound of the vowel. If the particular word gives a vowel sound, then we have to use N. Suppose that R, H-O-U-R, the spelling is R. H-O-U-R, but the sound that indicates the vowel sound, H-O-U-R, fine. So we have to use here N, fine. That's another thing. So rule number 3 is that if the particular word is ended with Y, and before it any consonant comes, so we have to change Y into I, and then after we have to put ES. This is the rule. City. The C, the example of this word. Enemy. Fine. The story. So just see what I told you. I'm telling you, if the last letter is Y, Y is here. Fine. So we have to see that before it, which word comes? Before it, T, and T is your consonant. So if consonants come before Y, then this rule will be applied. Fine. If consonant comes before Y, then its rules will be applied. So you will have to change
y into I. So we have to change it. It means C I T I. Fine. In the place of y, you have to put I. Then after what are the words you have to put? Yes, cities. Fine. In the same way, you have to do it. Enemy. E N E M I E S. Enemies. In the same way, you have to change it. Stories. S T O R I E S. Fine. So this is the rule number 3. This is the rule number 3. I hope so that you have got it. So story, stories, enemy, fly, flies, country, countries. You can change it. Now let's see rule number 4. So rule number 4 is connected. Rule number 3. Rule number 4 is connected. Rule number 3. If the last letter is Y, and before it any vowel comes. The rule number 3 was that. What was the rule number 3? Rule number 3 was that if the last letter is Y and before it any consonant comes, so we have to change Y into I, and then after we have to add ES at the end of that particular word. But rule number 4 is that if the last word, if the last letter is Y, but before it consonant doesn't come, vowel comes. Vowel comes. So what will be, how will you change it? How will you change it? We have to add only S here. We have to add only S here. It means the nouns which ended with the Y and before it any vowel comes. So we use only S. We use only S like this. Monkey, donkey, key, and story. S-T-O-R-A-Y. S-T-O-R-Y, that is the story, tale, kahani, story. This is the Timanjala building like this, building, that is used for many. So you can see why, but the E, what is here? Is your vowel? So how will you change it? You will change like this. You will change it like this. Monkeys, then after. Donkey, then after. Keys, then after. Story. Fine. This is your rule number 4. Let's see rule number 5. Rule number 5. So the student, your rule number 5 is that if the last letter of the particular noun, the last letter of particular noun are F or FE, F or FE, we change it into VES. Change it into VES, just like T H I E F T W I F E, wife, and leaf, L E A F, leaf, and A N I F E, man. Fine. So the last word is F, the last letter is F, the last letter F E, the last one F, and here also F. Fine. So, how will you change it? We have to change it into V-E-S. Just like thieves. T-H-I-E-V-E-S. Right? W-I-V-E-S. Okay. And here, L-E-A-V-E-S. Right? And here, T-A-N-I-V-E-S. Fine. So, you have seen. So, student, you have seen 5 rules are there. 5, the last one is left, we will also do today. So I hope so that you have got it very well. Now the rule number 6 is, some nouns are changed. Some nouns are changed by their vowel. The vowel that comes between the word, it means
middle of the word. So that particular letter, that particular letter is changed into vowel. That particular letter is changed into vowel. It means the vowel is changed. Fine. Just like some words are written over here. Man, the second one. Women and mouse. M-O-U-S-E, mouse. And the fourth one is tooth, foot, goose. Tooth, foot, like this. So you can see that here what is vowel? A is vowel. So how will you change it? You have to change it like this. Man, man. The second one, woman, women. And this one, mouse, mice. This one, mouse, mice. And fourth one, tooth, teeth. This one is teeth. And foot, feet. Fine. And last one, goose, ears. Goose and ears. So student, you in this video lecture class, we have seen, we came to know the six rules of the particular topic. The particular topic is the noun number. How can you change from singular to plural? What are the different rules? What are the criteria? What are the strategy of the changing from singular into plural? So today we came to know the six rules are there. I hope so that you have got these rules very well. And the exercise related to this chapter, we will continue in our next lecture. I hope so that you have got very well. It's enough for you today. Thank you and have a nice day toward you all. सुस्वागतम, मैं रेणु लता पांडे, संस्कृत शिक्षिका, शिवाजी ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस। बच्चों, आपने पिछले वीडियो में चतुर्था पाठा अस्माकम श्रमजीविका पढ़ा था। अस्माकम श्रमजीविका यानी हमारे श्रमजीवी। श्रमजीवी का मतलब होता है कि जो परिश्रम करके अपनी आजीविका कमाते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? श्रमजीवी। और इसका बहुवचन है श्रमजीविका। ठीक है, यानी परिश्रम करके अपनी जीविका कमाने वाले। ठीक है, तो इस पाठ में बच्चों आपने कौन कौन से श्रमजीवी लोगों के बारे में पढ़ा था? एक तो आपने पढ़ा चक्राटो। ठीक है, चक्र जीवको। ठीक है, चक्र जीवको यानी कुहार। ठीक है, चक्र जीवको के बारे में आपने पढ़ा था, जिसमें वो देखिए वो पात्र निर्माण करते हुए इसमें चित्र भी बना हुआ है। तो जो कुम्हार होते हैं वो क्या करते हैं, वो चित्र से ही प्रदर्शित हो रहा है कि वो बर्तन निर्माण करते हैं। तो पहला श्रमजीवी आपने पढ़ा कुम्हार, दूसरा आपने पढ़ा चराटो। चराटो, चराटो तो द्विवचन है, एक वचन होगा बच्चों चराटा। तो चराटा क्या होता है? बाजीगर होता है। ठीक है, और बाजीगर या सर्पपालक। ठीक है, सर्पपालक के बारे में देखिए, ये सर्प के चिन्ह बने हुए और वो बीन बजा रहा है, तो ये सर्पपालक है। और देखिए तीसरा जो चित्र बना हुआ है आपकी बुक में, वो बाल काटते हुए नाई दिख रहे हैं। तो ये तीसरा श्रमजीवी कौन है? नाई। फिर देखिए चौथे चित्र में अज जीवा। ठीक है, तो अज जीवा किसको कहते हैं? गडरिये को कहते हैं। तो इस तरह से आपने अस्माकम श्रमजीविका पाठ में किनके बारे में पढ़ा? कुम्हार के बारे में, सपेरे के बारे में,
नाई के बारे में और गडरिये के बारे में पढ़ा। ठीक है, ये मैंने चार संकेतों में इन संस्कृत पंक्तियों का अर्थ आपको स्पष्ट किया। ठीक है बच्चों, तो अब इसके आगे जब इस चौथे पाठ का अर्थ मैं पढ़ा चुकी हूं तो अगला स्टेप आता है बच्चों अनुप्रयोगा। अनुप्रयोगा यानी एक्सरसाइज। ठीक है, इसको आप एक्सरसाइज बोलते हैं कि इस लेसन की एक्सरसाइज करनी है, उसी को हम संस्कृत में कहते हैं अनुप्रयोगा। ठीक है, हाँ बच्चों, ये एक्सरसाइज स्टार्ट करने के पहले मैं ये जानना चाहती हूँ कि आप घर में रह करके वास्तव में पढ़ाई कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। अगर कर रहे हैं तो अच्छी बात है, और नहीं कर रहे हैं तो जरा ध्यान दीजिए, अपने समय को व्यर्थ ना गवाइए, प्रॉपर पढ़ाई करते रहिए, गंभीरता से पढ़ाई करते रहिए। बच्चों, जो ये विद्यार्थी जीवन है ना, ये तपस्या का जीवन होता है। ठीक है, जैसे कि तपस्वी जो तपस्या करके अपना लक्ष्य हासिल करते हैं, वैसे ये जीवन भी विद्यार्थी के लिए तपस्या का जीवन होता है। यानी आपको विद्यार्थी जीवन में कठिन परिश्रम करना है, तपस्या करनी है, यानी कठिन परिश्रम करना है। ठीक है, तो जो ये समय चल रहा है कोरोना काल का, जिसकी वजह से आप घर में रहकर पढ़ाई कर रहे हैं, तो घर में बहुत गंभीरता से पढ़ाई करें, अपने समय को व्यर्थ ना गवाएं, क्योंकि बीता हुआ समय कभी लौट कर नहीं आता। ठीक है, इसलिए घर में रहकर भी आप अच्छी तरह से अध्ययन करते हैं। ठीक है, तो इसके बाद बच्चों हम आते हैं अनुप्रयोग एक्सरसाइज सॉल्व करते हैं। ये प्रश्नोत्तर है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर संस्कृत में लिखिए। पहला प्रश्न है बच्चों, चक्र जीव को किम निर्माण पूर्ता, यानी कि चक्र जीव कुम्हार क्या निर्माण कर रहे हैं, क्या बना रहे हैं? तो आपका उत्तर होगा, चक्र जीव को पात्र निर्माण कुरुता, कुम्हार जो है बर्तन बना रहे हैं। ठीक है, तो आपको तो मैं हिंदी में समझा रही हूँ, लिखना आपको संस्कृत में ही है। ये एक नियम होता है बच्चों कि जिस भाषा में प्रश्न किया जाता है उसी भाषा में उत्तर देना चाहिए। ठीक है, आप देखिए दूसरा प्रश्न है, सर्पपालक कौन होता है? इसका उत्तर होगा, सर्पपालक चक्राटा भवति, सर्पपालक बाजीगर होता है, चक्राट मीन्स बाजीगर। कहाँ से मुंडनम कार्यम करोति? तीसरा प्रश्न है आपका कि कौन सिर के बाल काटता है, सिर के का मुंडन कार्य करता है, यानी सिर के बाल काटता है। तो आपका उत्तर होगा, नापिता सिर मुंडनम कार्यम करोति, नापिता यानी नाई। ठीक है, सिर मुंडनम कार्यम करोति। अगला प्रश्न है, अज जीविको किम कुरुतः, गडरिये क्या कर रहे हैं? तो आपका उत्तर होगा, अज जीविको अजान आदाय वनम गच्छता, गडरिये बकरियों को लेकर जंगल में जा रहे हैं। ठीक है, फिर से एक बार देखिए, चक्र जीविको किम निर्माणम कुरुतः, चक्र जीविको पात्र निर्माणम कुरुतः, सर्पपालकः कः भवति, सर्पपालकः चक्राटः भवति, कः सिरमुंडनम कार्यम करोति, नापिता सिरमुंडनम कार्यम करोति। ठीक है, अज जीविको किम कुरुतः, अज जीविको अजान आदाय वनम गच्छता। तो ये प्रश्नोत्तर है आपकी बुक में से। तो बच्चों, ये प्रश्नोत्तर जो मैंने अभी आपको कराए हैं, ये आपको अपनी नोटबुक में लिखने हैं। ठीक है, और मैं हमेशा से ही बताती हूँ कि आप शब्दार्थ कॉपी में ना लिखें भले ही, लेकिन आप उसे याद जरूर करें। ठीक है, आपकी बुक में शब्दार्थ दिए हुए हैं ना, शब्दार्थ याद करें, अर्थ लिखें, और उसके बाद ये प्रश्नोत्तर भी आपको अपनी कॉपी में करने हैं। इसके बाद जो मैं एक्सरसाइज कराऊंगी वो आपको अपनी बुक में पेंसिल से फिल करना है। ठीक है, ये प्रश्नोत्तर भी आप बुक में लिखेंगे, लेकिन पेंसिल से, बुक में भी लिखेंगे और नोटबुक में भी लिखेंगे। समझ
है, क्योंकि बुक में कभी कभी स्पेस कम पड़ जाता है, तो इसे आप कॉपी में बहुत अच्छे से साफ सुथरे ढंग से लिखेंगे। समझ में आ रहा है? तो ये प्रश्नोत्तर हो गए, पहली एक्सरसाइज थी बच्चों। अब एक्सरसाइज नंबर टू देखें। एक्सरसाइज नंबर टू है, नीचे दिए गए वाक्यों में, नीचे दिए गए वाक्यों में सामने दिए गए कोष्ठक से उचित शब्द लेकर, सामने दिए गए कोष्ठक से उचित शब्द लेकर रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। तो पहला है का, खा, दूसरा गा और घा, ठीक है। तो किम, युवाम, इसके बाद रिक्त स्थान है, तो वहां पर बच्चों आप लिखेंगे कोष्ठक से, मैंने उचित शब्द लेकर के यहां लिखा है बालको स्था। दूसरा है युवाम, किम, रिक्त स्थान है जानी था, जानी था, ठीक है। फिर है सर्प पालका, किम, फिर यहां रिक्त स्थान में आप लिखेंगे चक्राटा भवती। घा है कर्तन कार्य निपुणा, कर्तन कार्य निपुणा। नापिता भवंती, यहां पर आएगा उचित शब्द आएगा नापिता भवंती, ठीक है। यहां पुस्तक में शब्द है बच्चों, देखिए बालका दिया हुआ है और बालको, ठीक है, ये कोष्ठक में दिया हुआ है। और इसी तरह जानी था और जानी शब्द दिया है, दूसरे में दिया है चक्राटा और चराटा, ठीक है। लास्ट है नापिता अध्यापिका, नापिता अध्यापका, ठीक है। अब इसमें ये करेक्ट है, इसमें ये और, ठीक है, ये ब्रैकेट कोष्ठक से मैंने ये शब्द लेकर के उचित शब्द यहां पर रिक्त स्थान में लिखा है, ऐसे ही आपको भी अपनी बुक में लिखना है, ठीक है। अब आइए इसके बाद क्या एक्सरसाइज है, बहुविकल्पी प्रश्न है। बहुविकल्पी प्रश्न में देखिए लास्ट है आपकी एक्सरसाइज बहुविकल्पीय प्रश्न, ठीक है। इसमें फर्स्ट नंबर पे है चक्र जीव कहा, पात्र निर्माणम,
आंसर है वो आएगा करोड़ी। ठीक है, विकल्प ये मैंने शुद्ध विकल्प लिया है यहां पर। और दूसरा है नापितो आवाम युवयो सेवा करिष्यावः करिष्यावः, ये करेक्ट ऑप्शन है। ठीक है, बहुविकल्पी प्रश्न में पहला है चक्र जीव का पंचर निर्माण करोति, दूसरा है नापितौ आवाम युवयो सेवाम करिष्यावः। ठीक है, तो इस तरह से बच्चों ये एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई है और इसके बाद आपका जो नेक्स्ट चैप्टर है यूएम मधुमक्षिका इस, ठीक है, वो चैप्टर नंबर 5 है। आप इस एक्सरसाइज को अपनी बुक में पेंसिल से फिल करें। ठीक है, सभी बच्चे ये एक्सरसाइज पेंसिल से ही बुक में फिल करेंगे, कोई भी पेन का प्रयोग नहीं करेगा। ठीक है, तो आप अपना कार्य समय से पूर्ण करते रहें। धन्यवाद, आपका दिन मंगलमय। सेल्फ राकेश कुमार, साइंस टीचर, आपसुरा जीरो बाप इंस्टीट्यूशन। साइंस क्लास में 6 क्लास हिंदी मीडियम के बच्चों का स्वागत है। तो बच्चों, आपने पिछली क्लास में लेसन या पाठ मानव शरीर की रचना एवं कार्य में रक्त के पहले तक का यानी तंतुओं के बारे में आपने पढ़ लिया था। इस क्लास में अब रक्त से अध्ययन करेंगे। तो रक्त क्या है? रक्त एक तरल संयोजी पदार्थ है या ऊतक है कह सकते हैं, जो हमारे शरीर में भरा रहता है। रक्त का 90% भाग पानी होता है, जबकि शेष भाग विभिन्न प्रकार की कोशिकाओं से बना है। इसका लाल रंग या इसका रंग लाल होता है तथा यह हमेशा हमारे शरीर में प्रवाहित होता रहता है। रक्त संचलन या संचालन प्रणाली को के दो मुख्य अंग हैं, नंबर 1 हृदय और नंबर 2 रक्त नलिकाएं। हृदय और रक्त नलिकाएं, तो हृदय या रक्त नियमित यानी रक्त को नियमित रूप से हमारे शरीर में प्रवाहित करने का काम हृदय करता है। हृदय का कार्य है रक्त को पंप करना और हमारे शरीर में अनेक प्रकार की रक्त नलिकाओं में रक्त को भेजना है। रक्त संचालन प्रणाली का कार्य पूरे शरीर में रक्त पहुंचाना है। अपने इस दौरान रक्त कुछ कार्य करता है जो इस प्रकार से है। नंबर 1, जब हृदय पंप करता है उस समय ये क्या क्या करता है रक्त? तो नंबर 1, या फेफड़ों से ऑक्सीजन शरीर के प्रत्येक भाग तक पहुंचाने का काम रक्त करता है। रक्त का काम है या फेफड़ों से ऑक्सीजन लेकर शरीर के समस्त भागों में पहुंचाने का कार्य करता है और शरीर के सभी भागों से कार्बन डाइऑक्साइड को वापस लाने का भी कार्य करता है, यानी ट्रांसपोर्ट का कार्य रक्त करता है, लाने और ले जाने का काम। नंबर 2, यह शरीर के तापमान को व्यवस्थित रखने में सहायता करता है। जो आपका टेम्परेचर है
वो नियंत्रित रखने का काम रक्त करता है। नंबर तीसरा, यह भोजन कणों और अन्य पौष्टिक पदार्थों को शरीर के प्रत्येक भाग में पहुंचाने का काम भी रक्त ही करता है। यानी जो आपने खाया, खाने के बाद छोटी आंत, बड़ी आंत और इधर जाता है, फिर अवशोषण होता है, अवशोषण के बाद वो सीधे रक्त में मिला दिया जाता है और रक्त से फिर वो पहले फर्स्ट टाइम किडनी में जाता है और किडनी से फिल्टर करके यूरिया और यूरिक एसिड हटाने के बाद शरीर के संपूर्ण भाग में पहुंचाने का काम रक्त करता है। किसी वयस्क व्यक्ति के लिए आवश्यक 3.5 लीटर पानी की मात्रा को यह लगातार बनाए रखता है। अब आता है हृदय के कार्य। हृदय के क्या कार्य हैं? हृदय में दो तरीके का रक्त पाया जाता है, अशुद्ध और शुद्ध रक्त। इसमें भी दो प्रकार का है, शुद्ध रक्त और अशुद्ध रक्त। अशुद्ध रक्त, शुद्ध रक्त धमनियों द्वारा, यानी तीन चीजें, धमनी और सिराएं तथा कोशिकाएं, रक्त कोशिकाएं तीन होती हैं, तो शुद्ध रक्त धमनियों द्वारा हृदय में इकट्ठा या एकत्रित ऑक्सीजन युक्त रक्त को शुद्ध रक्त कहते हैं। उस रक्त को धमनियों द्वारा संपूर्ण शरीर में भेजा जाता है जिससे संपूर्ण शरीर में ऑक्सीजन और पहुंच जाती है तथा वापसी, यानी जब वापस सिराओं के द्वारा वापस रक्त हृदय में आता है तो शरीर के अंदर जो कार्बन डाइऑक्साइड या अन्य गैसें उत्पन्न होती हैं उनको वापस लाने का काम सिराएं करती हैं और सिराएं उस रक्त को हृदय में लाती हैं। हृदय फिर से उसको फिल्टर करके और ऑक्सीजनेटेड करके शुद्ध में रक्त में चेंज करता है और फिर सिराएं धमनियां फिर उस रक्त को पूरे संपूर्ण शरीर में भेजने का काम करती हैं। तो 3 वर्ष शुद्ध रक्त और अशुद्ध रक्त के बारे में भी आपने जान लिया। यह प्रक्रिया निरंतर चलती रहती है। हृदय की इस पंपिंग से एक ध्वनि उत्पन्न होती है, जिसे नाड़ी कहते हैं या धड़कन कहते हैं। 3 वर्ष के किसी बच्चे में प्रति मिनट 100 धड़कने होती हैं। 3 वर्ष के बच्चे में 100 बार हृदय धड़कता है। 3 वर्ष के बच्चे में हृदय की धड़कन 100 बार होती है। 100 बार जबकि किसी वयस्क व्यक्ति में हृदय 1 मिनट में 72 बार धड़कता है। वयस्क में धड़कन 72 बार प्रति मिनट धड़कता है। इसे ही नाड़ी के द्वारा भी देखा जा सकता है या हृदय में स्पर्श करके, हृदय को स्पर्श करके भी ऊपर से देखा जा सकता है। तो पूरे शरीर में अब रक्त नलिकाएं, पूरे शरीर में उपस्थित ये लंबी नलिकाएं होती हैं। हमारे शरीर में 3 प्रकार की रक्त नलिकाएं होती हैं जिनके अलग अलग कार्य होते हैं। कौन कौन सी होती हैं नलिकाएं? रुधिर नलिकाएं नंबर 1 धमनी, नंबर 2 सिराएं और नंबर 3 रक्त कोशिकाएं। सो
सूक्ष्म रक्त नलिकाएं, सूक्ष्म रक्त नलिकाएं। अब जैसा कि आप समझ गए हैं कि धमनी का काम क्या होता है, धमनियां कुछ बड़ी मोटी सिराएं होती हैं, धमनी हृदय से शुद्ध रक्त को संपूर्ण शरीर में भेजने का कार्य करती हैं। फिर दूसरा है सिराएं, शरीर के संपूर्ण भागों से हृदय में जो रक्त वापस लाती हैं, यानी वो कार्बन डाइऑक्साइड या अन्य अपशिष्ट गैसों को अपने साथ लेकर के हृदय में पहुंचाने का कार्य सिराएं करती हैं। यानी धमनी का कार्य क्या है, शुद्ध रक्त को संपूर्ण शरीर में भेजना यानी ऑक्सीजन युक्त रक्त को संपूर्ण शरीर में भेजना। अब सिराओं का कार्य है संपूर्ण शरीर से अशुद्ध रक्त को वापस हृदय में लाना। तीसरा है सूक्ष्म रक्त नलिकाएं। ये सभी रक्त नलिकाओं में सबसे बारीक होती हैं तथा सिराओं और धमनियों के बीच संपर्क सूत्र का कार्य करती हैं। इन सूक्ष्म रक्त नलिकाओं का प्रमुख कार्य शरीर के सभी कोशिकाओं तक रक्त को पहुंचाना होता है। तो परिसंचरण तंत्र में रक्त के बारे में, यानी रक्त का परिसंचरण आपने पूरा अध्ययन कर लिया है। तो बच्चों इस क्लास में बस इतना ही। आगे नेक्स्ट क्लास में आपको श्वसन प्रणाली के रूप में अध्ययन करेंगे। तो तब तक के लिए थैंक यू।